अब ये कैसे गिरता है पता नहीं चलता यहाँ पे। तो स्वागत है मेरे फिर से न्यू कैंपिंग ब्लॉग में दोस्तों। तो आज काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया है, तो आज उसी फॉरेस्ट को एक्सप्लोर करेंगे जहाँ पे पिछले बार भूतिया एक्टिविटी हुआ था। तो आज देखते हैं कि क्या हो पाता है और कैसा क्या रहता है। तो गाइज़ यहाँ पे एक चीज़ दिखा है, बस जस्ट यहीं पे है। ये क्या है आपको दिखा, खाया भी जाता है। इसका नाम शायद है भेलुआ शायद बोलते हैं इसको, और ये काफ़ी मीठा लगता है खाने में। अभी तो शायद बड़ा नहीं है, इसको अभी छोड़ते हैं और कुछ पत्ता वगैरह तोड़ लेते हैं। लकड़ी यहाँ पे देखना होगा, तो लकड़ी उकड़ी सब इकट्ठा करते हैं। उसके बाद चाय या कॉफ़ी बनाते हैं। कैंपिंग में चाय या कॉफ़ी मिल जाए तो बात ही कुछ और है गाइस। तो इतना चीनी इनफ रहेगा गाइस। तो अब इसको पानी कब तक गर्म होता है, अब इसका वेट करते हैं। तब इसमें ऐड करते हैं गाइस ये वनीला फ्लेवर कॉफ़ी, एक इनफ रहेगा। तब इसमें ऐड कर देते हैं पानी। कुछ इस तरह का दिख रहा है गाइस, काफ़ी शानदार। इधर चूल्हा भी रेडी हो गया है, अच्छे से जल भी गया है। तो अभी एक हादसा हो गया कि बुटेन में अचानक आग लग गया। तो बुटेन को एकदम जैसे आग लगा फेंक दिए इधर। अभी ठंडा है तो अभी सही लग रहा है, कुछ हुआ तो नहीं है। इसको खोल ही लेते हैं, अच्छा रहेगा। तो गाइस ऑयल को फिल करते हैं कढ़ाई पे, और काफ़ी गर्म भी हो गया है। इसमें सारा एक साथ डालते हैं। तो प्याज तो अच्छे से एकदम गल गया है, तो इसमें ऐड कर देते हैं मैगी वगैरह। और ये गया चाउमीन का मसाला जो हम हमेशा यूज करते हैं। धुआं काफ़ी ज़्यादा लग रहा है गाइस। ये भी ऐड हो गया। अब इसको करते हैं अच्छे से मिक्स। अब इसमें जाएगा थोड़ा चिली सॉस, 2-3 डाल देते हैं। देखते हैं कि इसका टेस्ट कैसा आता है गाइस। तो अब इसमें डाल देते हैं टोमेटो केचप, नमक स्वाद अनुसार। तो गाइस इसको कम से कम 10 मिनट के लिए यहीं पे छोड़ देते हैं और देखते हैं कि कितना देर में ये बन पाता है।
तो गाइस आप ट्राई कर लेते कि कैसा बना हुआ है मैगी, उसका टेस्ट कैसा आता है। एक और बाइट। वाह गाइस, एकदम ज़बरदस्त बना हुआ है। तो काफ़ी ज़्यादा गर्मी लग रहा है गाइस, तब थोड़ा सा ये पीते हैं। पेपर बोट का है, यमी गाभा। ओ, एकदम अमरूद जैसा ही टेस्ट है इसका। काफ़ी अच्छा। अपना खाना पीना भी पूरा कंप्लीट हो गया गाइस। फिलहाल तो अभी ऐसा कुछ नहीं लग रहा है। एक सेकंड गाइस, कैसे गिरता है पता नहीं चलता यहाँ पे, एकदम मेरे सामने ही था। तो गाइस पता नहीं यहाँ पे क्या है अभी, और आज भी इसी तरह पत्थर गिरा, पिछली बार भी गिरा था। अब जो है इसको इग्नोर करते गाइस और यहाँ से निकलते हैं। तो गाइस इस ब्लॉग को यहीं तक रखते हैं। आई होप आप लोग को ये ब्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा, और हो सके तो अपने यार दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा गाइस। तो फिर मिलते हैं किसी अच्छे से ब्लॉग में। टाटा बाय बाय दोस्तों। अब यहाँ से निकलते हैं घर की ओर।